ये आज अपने पास Hyundai क्रेटा ऑटोमेटिक आई हुई है। इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी मिसिंग कर रही है, मिस फायर। और स्कैन कर रहे हैं तो ये देख सकते हैं इसमें सिलेंडर 2 मिस फायर डेट है। ये 2 नंबर सिलेंडर का कोड बन रहा है, 2 नंबर की कॉइल का। तो अभी पहले 2 नंबर का कॉइल चेक करेंगे लगा के। तो ये देख सकते हैं अभी ये गाड़ी वाली कॉइल लगी हुई है और ये दूसरी न्यू को कॉइल है, ब्रांड न्यू कॉइल। तो अभी ये वाली कॉइल भी लगा के चेक कर लिए तो प्रॉब्लम सट आउट नहीं हुआ। तो इसके ईसम में प्रॉब्लम लग रही है मेरे को, जैसा कि मैं ट्रेस किया हूँ तो मेरे को ईसम में प्रॉब्लम लगी है। तो अभी मैं इसका ईसम खोलूँगा और ईसम खोल के आपको रिपेयर करके चेक करवाता हूँ। तो ये देख सकते हैं अभी ये ईसम खुल रहा है। ये ईसम खोल लिया, अब ले चलेंगे आप टेबल पे ले कर आपको चेक करवाता हूँ। तो ये देख सकते हैं ये अभी ईसम में ले आया टेबल पे और चेक कर लिया। ये देख सकते हैं ये कॉइल का सेक्शन है, 4 मॉसफेट लगे हुए हैं। तो मेरे को प्रॉब्लम भी मिल गई है इधर ही से। तो अभी मैं इसको रिपेयर करता हूँ और रिपेयर करके आपको चेक करवाता हूँ गाड़ी में लगा के प्रॉब्लम सट आउट होती है या नहीं। तो ये देख सकते हैं अभी मैं ये ईसम रिपेयर कर दिया हूँ। इसमें ये मॉसफेट की प्रॉब्लम थी, रिपेयर करके आपको अब चेक करवाता हूँ गाड़ी में लगा के। तो ये देख सकते हैं अभी मैं ये गाड़ी में लगा दिया हूँ और अब गाड़ी स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करके आपको चेक करवाता हूँ। ये देख सकते हैं इग्निशन स्विच ऑन किया, गाड़ी स्टार्ट। पहले ये ज़्यादा रेस देते थे तो यहाँ पे चेक इंजन लाइट ब्लिंक भी करने लगती थी, क्योंकि अभी ब्लिंक वगैरह नहीं कर रही है और प्रॉपर रेस वगैरह में भी कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर आप किसी भाई को भी आपकी गाड़ी में मिसिंग या ईसीएम से रिलेटेड कोई किसी तरह की प्रॉब्लम हो तो आप मेरे दिए गए नंबर पे मेरे से संपर्क कर सकते हैं। और ये देख सकते हैं ये अभी कॉइल निकालेंगे तो मिस फायर करने लगे। तो अभी प्रॉपर काम कर रही है कॉइल, पहले एक कॉइल काम नहीं कर रही। तो आप मेरे दिए गए नंबर पे मेरे से कांटेक्ट करें। ईसीएम, ईपीएस, एसएम के इलेक्ट्रॉनिक्स